I think a lot of what I wanted to say has been said. I wasn't a part of the groups. So in a way, it's interesting to be an outsider, listening to the discussions and trying to put myself into the confusion and the excitement and the debates that went on in the group. So it was very interesting to see the outcome. I think it's important to go back to the question that Manoj raised and many others raised here as to why are we doing this? Why are we doing this, trying to come up with a definition? We can come up with a very technical definition. We can come up with a very simple definition. We can come up with the most complex and wonderful definition. But the point goes back to what Manoj said, is that this definition is going to underpin the charter. And it's going to be, to my mind, this definition is aspirational. This is the definition of a river that we want to aspire to. This is the vision of how we would like to see rivers. And it needs to take into account what you said about baseline. Where are we starting from? It needs to take into account what is possible. It needs to be in the realm of something that is doable, because if it is going to end up in your charter, and if your charter is something that we want action on, and to my mind, the reason why we're all here together is because we want action, not because we want to sit here and dream about pristine, 2,000-year-old rivers which we are going to get back. We want action. And if we want action, we've got to come up with a definition which is aspirational, which is visionary, which is where we want to be, and which is something that we really need to push to achieve. Not something that is easy. It's going to be difficult, but it's got to be something that we can actually push to achieve and aspire to. And if that's the definition we want, then let's stick with that. Let's go with something that, you know, is doable, but also aspirational. No, it's okay. See, besides what Rajiv Sinha has said, number of people have asked that why we need to define a river. For me, it's part of our daily struggle when we deal with the Ministry of Environment and Forest clearing projects, hydropower projects and dams. And we looked at the environmental impact assessments. When we look at the cost-benefit analysis, we see that they say that this project on a river, which will actually kill the river, will provide these benefits. But in the cost stream, there is never a cost that the river killing provides, it leads to. The killing of the river leads to destruction of services that the river provides at that point of time. And there are a large number of those services. But that, first of all, in the cost-benefit analysis, it's never there. Secondly, in the environmental impact assessment, I have never seen a single environmental impact assessment which says that, which talks about the services of the river that will be destroyed because of the project. And we deal with this every day. And this is because in the thinking of the government, as we are saying from the morning, river is equal to water. That's all there. We want to say river is so much more. And when we say that, we want to put together some sort of a definition which we can push into the government, saying that you can't clear this project, you can't accept this environmental impact assessment, you can't accept this cost-benefit analysis, you can't make this decision without taking all this into account. That's a major reason why we want to also do that, besides what Rajiv Singh has said, yeah, and others have said. I think just let him finish. Okay. We will get to the same place. Two promises. There have been a lot said. I tried to discuss in my group why at all are we looking for definition. Do we not understand that this is River Yamuna but in a bad state? We are trying to restore it. We don't know how far back we can restore it, to what condition. That's a very different thing. But we know that it is a river. But there are rivers which we do not know that they are rivers. And right in Delhi, I was personally facing, and Manoj Mishra ji is aware of, Barapula is not a river. Now, whether Barapula is a river, Sinha Sahab will say that Satpula is a river or not. There were hundreds of rivers over which Lutyens Delhi was built, but they are no more there. Now, Delhi government says they are only wastewater drains, or at the most, storm water drains. Once they call them storm water drains, they forget that they were the tributaries to Yamuna, and because they are lost, the Yamuna is also affected. In my Jaipur,
There is Amani Shah Nala, which I have been hearing since 60s, but no one says that it was a river. The river on which Ramgarh Dam was constructed, it is no more called a river. There was no river on which the dam was constructed. And the entire catchment of that river has been usurped completely. The result is there is not a drop of water in Ramgarh. And still more, Jal Mahal, over which crores were spent by the government, and a case was fought in the Supreme Court, nowhere it appeared that it was constructed over a river. A river was flowing along the hills, and Maharaja just created a dam. It was no river. And now, in the desert, there are rivers which are seasonal, which are ephemeral. If there's an ephemeral river flowing only once in 5 years, sometimes for a few days, it's not a river. No. Are we here to save only Ganga, Yamuna, Brahmaputra, Kaveri? Or are we at all concerned about those rivers whose existence can be seen visibly only for a few days during the monsoon, maybe once in a few years, not even every year? And if we do not take that, then all the tributaries, all the headwaters, and all the seasonal ephemeral rivers would be engulfed, totally consumed by the development, and we will have only dirty rivers left for which restoration will be talked about. Thank you. You know, okay, I'm sorry, I have to say, you know, the Ken Batua River, Professor was also there in Panna. There's no water. Who do they want to link it? Now, my point is, you know, at the end of this, let us come to certain conclusions workable, like Sajal was telling, let us come focus on certain workable, I mean, programs. Let us make a recommendation. If you go and see Kenwa River, it's very little water. They want to divert a lot of water to the Betwa Basin. There's no water there. Why do you want to do that? So make a recommendation to the government to reconsider it is. They have fabricated information based on that. They want to say that that linkage will be viable. So let us do something which will be useful for the rivers. Don't kill both the rivers by linking them, actually. And let us focus on the plastic issue. Again, I'm telling you. You see, the point is that it's enough, because that has already been taken care of, because we are running out of time. Short intervention. जी, मेरा नाम अरुण तिवारी है. मैं समझता हूँ कि नदी की परिभाषा का मसला कितना गंभीर और महत्वपूर्ण है, ये आज की चर्चा से बहुत स्पष्ट हो गया होगा. मेरी दृष्टि में जो ये क्यों ज़रूरी है, मेरे ख्याल शुरू में मनोज जी ने एक बात कही थी, उस वर्ग के लिए ये बहुत ज़रूरी है जो नदी की कोई परिभाषा सामने नहीं होने की वजह से जब चाहे जो चाहे करता है उसके साथ. जब एक तस्वीर, एक नाम होता है किसी का, तो कोई अलग अलग नाम से नहीं पुकारता उसको. इसलिए कुछ चीज़ें यदि सामने रखी होती है, एक डेफिनेशन सर्वसम्मत होती है सामने, तो फिर ये नहीं हो सकता कि सरकार कहे कि इसको करने से नदी को कोई फर्क नहीं पड़ता. एक मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ. इस देश में नदी की कोई नीति भी नहीं है. इस देश में नदी के बारे में सरकार के स्तर पर बहुत कुछ नहीं है, इसलिए एक नदी की परिभाषा जरूरी है. एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ. मैं उत्तर प्रदेश के अमेठी इलाके, मेरा वहाँ घर है, वहाँ दो छोटी नदियाँ हैं, उज्जैनी और मालती. देश में जो नदी के पुनर्जीवन का, रिवर रिजर्वेशन का जो काम हुआ है, वहाँ भी हुआ है. और वो काम ये हुआ कि दो नदियों में जेसीपी लगा करके उसको डीसिल्ट कर दिया गया. ये वो नदियाँ हैं, छोटी नदियाँ हैं, 40 किलोमीटर की, 60 किलोमीटर की, इस तरह की नदियाँ हैं. उज्जैनी नदी में 8 फिट गहरे कुंड थे, 8 फिट गहरे कुंड, हर घुमाव पर कुंड थे, जहां भी नदी टर्न करती थी कुंड था, और नदी खुद आती थी और कुंड बना लेती थी अपने वेग से. जेसीबी नदी लगा करके पूरी नदी सपाट छील दी गई. तो यदि एक डेफिनेशन सामने होती, पता होता कि नदी का तल सपाट नहीं होता है, तो इंजीनियर और वहां के लोग भी उस नदी को सपाट नहीं होने देते. और उसके बाद होता यह है कि जब नदी सपाट हो जाती है, पूरा पानी बह के अगली सही नदी में चला जाता है, तो फिर क्राइसिस खड़ा होने पर, हल्ला मचने पर, फिर एक नया टेंडर होता है, बीच में छोटे छोटे
डैम बनाने शुरू कर देते हैं 6 फीट के 7 फीट के इस तरह का। तो ये क्राइसिस सब इसीलिए है, और मुझे लगता है कि ये जब भाषा एक सामने आ जाएगी तो मेरे आसपास जो घटेगा मुझे भी पता होगा कि नदी ऐसी होती है, और तो मुझे ये नहीं होने देना चाहिए। और सरकारों के लिए बेहद ज़रूरी है, वरना आप देख रहे हैं और जिस तरह सरकारें अडिग हैं, यदि आप जलमंथन के इस दौर में रहे हों, पीछे भी कार्यक्रम हुआ था मैं उस दौरान था, सरकारों के मंतव्य बहुत साफ हैं, और हम यदि ऐसे वेग टर्म्स में बात करेंगे या वेग चीज़ों को लेकर चलेंगे तो दिक्कत होगी। इसलिए एक परिभाषा बहुत ज़रूरी है, और परिभाषा यदि सामने नहीं है, एक नदी को हम जानते नहीं कि नदी है क्या, तो फिर उसकी चैलेंजेस, उसके सॉल्यूशंस, उसके और प्रश्न पर क्या विचार करेंगे, उसमें भी फिर मतभेद होंगे। इसलिए आवश्यक है कि इस पर एक सहमति बने, ये गंभीर मसला है। धन्यवाद। वी विल हैव लास्ट टू स्पीकर्स इंटरवीन ब्रीफली, वी आर ऑलरेडी रन आउट ऑफ टाइम, लास्ट टू स्पीकर्स इंटरवीन वेरी ब्रीफली। आप कहिए। वैसे तो पढ़े लिखे लोगों के बीच में बड़ी मुश्किल होती है, तो पहले से मेरे ख्याल में अच्छा हम लोगों ने इस लड़ाई में लगा दिया कि हाउ टू डिफाइन रिवर्स। मुझे ये लगता है कि दुनिया में हर लुटेरे ने जिम्मा लिया है ही हिमसेल्फ इज फ्री टू डिफाइन रिवर फॉर कैनलाइजिंग इट, चैनलाइजिंग इट, फॉर लिंकिंग इट, फॉर मेकिंग डैम्स ऑन इट, फॉर मेकिंग पोर्टेबल वाटर, सेलिंग इट। कोका कोला पेप्सी अपने मूल द्रव्य में उतना नफ़ा नहीं कमा रहे हैं जितना हमारी ही धरती और हमारी ही नदियों का पानी बोतल में पैक करके हमें बेच के कमा रहे हैं। दे ऑल आर फ्री टू डिफाइन रिवर्स बट वी आर नॉट। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, वैसे दिल्ली जैसी जगह में इतनी विनम्रता दिखाई देती है कि हम कौन होते हैं नदियों को डिफाइन करने वाले, लेकिन ये जो इतने सारे लोगों को यहाँ बुलाया है और उनको पहला काम ये सौंपा है कि आप नदी को डिफाइन करें, तो उसके पीछे एक खास इरादा रहा होगा, क्योंकि हर कोई जब नदी को डिफाइन कर रहा है तो जो आप लोग गलत ही सही लोगों का और नदियों का प्रतिनिधि अपने को बताते हैं, तो आपको तो नदी को डिफाइन करना ही होगा ना। ये ठीक है कि आप 100% नहीं कर पाएंगे, और किसी ने, आपने 4 प्रेजेंटेशन देखी, किसी ने ज़रूरत नहीं की, आपने देखा कि डेमोक्रेटिकली कितने पॉइंट ऑफ व्यू आए, कितनी लेयर्स थी, हालांकि कॉमनलिटी ज़बरदस्त तरीके से थी। शब्दों का जार्गन हटा दें तो उससे जो बुनियादी भाव आ रहा था वो एक आ रहा था। इसलिए हम चाहते हैं कि नदियाँ डिफाइन हों, और हम फाइनली लिख के नहीं जा रहे पत्थर में, हम ये कह रहे हैं कि अगली पीढ़ी अपने तरीके से डिफाइन करेगी, लेकिन किसी को उसको गड़बड़ तरीके से डिफाइन करने का अधिकार नहीं दिया जाएगा, नहीं दिया जाना चाहिए। जो दूसरी बात आती है, अब हम लोग एक छोटे हिमालय के इलाके से आते हैं, हमारे मन में कावेरी वाला सपना नहीं होता है कि एक नदी बिना बर्फ के आ रही है। हमारे मन में हर बार ग्लेशियर धड़कता है, एक बड़ा ऐसा जलागम जो ट्रांस हिमालय में है, तीन तीन चार चार देशों से होके नदी आ रही है, कभी कभी नदी 40-40 किलोमीटर तक फ्रोजन हो रही है, तीन तीन चार चार महीने तक बहना छोड़ देती है कि मैं अगले मार्च अगले अप्रैल में बहूंगी। तो ऐसे ही जो कावेरी के इलाके के हैं, जो नर्मदा के इलाके हैं, जो किसी और नदी के इलाके के हैं, अमेजन के हैं, वांगो के हैं, उनका सपना उस नदी के पूरे मुहावरे के अनुसार होगा। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि इन सब सपनों का एक कम्बिनेशन कैसे बनाएं ताकि पूरी प्लेनेट की, पूरी दुनिया की, पूरी दुनिया जहान की नदियों को हम देखें। एक बार डॉक्टर वल्दिया ने यह कहा था कि गंगा जो है हिमालय के बनने से पहले से बह रही है, अगर मैथोलॉजी को छोड़ दें, कभी कभी बहुत अच्छा होता है मैथोलॉजी में बहना, तो नदी पहले सब टेथिस सागर की तरफ जा रही थी, एक हिमालय उठ खड़ा हुआ, हर नदी ने कहा नहीं अब हम यहाँ से निकलना शुरू करते हैं। तो इसलिए जो डिफाइन करने की जो बात थी वो एक विनम्रता ये थी कि हम कहीं से तो शुरुआत करें, क्योंकि अगर आप किसी भी और को, वो कॉरपोरेट की दुनिया हो सकती है, वो कोई डैम बनाने वाली कंपनी हो सकती है, बोटलिंग वाली कंपनी हो सकती है, और इवन ये जो तैरते हैं ये शहर वाले, बहुत सारा पानी कहीं एक तालाब में लगा करके, स्विमिंग पूल वगैरह वगैरह, यानी कि जहाँ पीने को नहीं मिल रहा है, जहाँ इरीगेशन को नहीं मिल रहा है, तो वो लोग अगर अपने मनमाने तरीके से नदी को डिफाइन करने लगेंगे तो हमारी मुश्किलें बढ़ेंगी। और एक जनतंत्र में हम सबसे अच्छा ये कर सकते हैं कि हम अपने सब लोगों की एक ऐसी परिभाषा हम नदी की रचें जो नदी को भी पसंद आए। तो इसलिए जो भी एक निचोड़ आ रहा है उसकी तरफ आप आगे बढ़िए, फालतू बहस से जाएं, क्योंकि एक दिन कम नहीं होता है, और सब लोग अपने घर बार छोड़ के यहाँ दिल्ली में आए हैं, जहाँ ना हम लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि आप दिल्ली के बारे में ये कह सकते हैं कि दिल्ली ही एक ऐसा नगर है या महानगर ऐसे हैं जिन्होंने एक खिलखिलाती हुई नदी को नाला बनाया है,
और आप सबने और हम सबने एक नदी जिसको आपने जमुनोत्री में देखा होगा, उत्तरकाशी में देखा होगा, नीचे देखा होगा, इवन हरियाणा में आते हुए देखा होगा, उसको आपने बिल्कुल एक नाला बना दिया। और उसमें हम सबका कलेक्टिव योगदान है। सरकार को तो आप इंगित करके कह सकते हैं कि ये सरकारें जिम्मेदारी हैं, लेकिन जो इस दिल्ली में बसने वाले करोड़ से ज़्यादा लोग हैं उनकी जिम्मेदारी कम थोड़ी है। जो दूसरी बात का निवेदन मैं करना चाहता हूँ वो ये है कि जो नदियों, एक नदी क्या है? एक नदी अपने आप में एक इकोलॉजी है। हमारे मेरे ख्याल में सवेरे रामास्वामी जी ने जो बात कही उसमें नदी की पूरी परिभाषा विजिबली खड़ी थी, हालांकि हमको इतना मौका दिया गया कि हम दिन भर उसी को फिर बात करें। हमारे सेशन में हमारे प्रसिद्ध इकोलॉजिस्ट ने बहुत अच्छे तरीके से बहुत सारी बातें की और बहुत सारे पॉइंट्स भी आए। एक नदी अपने आप में एक इकोसिस्टम है, लेकिन नदी की विशेषता क्या है कि वो बहुत सारे इकोसिस्टम्स को भी बनाता है, और बिना उनके वो इकोसिस्टम्स खड़े नहीं हो सकते। हम अनेक बार सोचते हैं कि हिमालय के नदियों का, हिमालय की बर्फ़ का पूरे इंडोगंजेटिक प्लेन के ग्राउंड वाटर के साथ कोई न कोई एक अंतर संबंध है। ये कोई आध्यात्मिक भाषा नहीं है, ये बिल्कुल विज्ञान है। मुश्किल ये है कि हिंदुस्तान का जो सरकारी साइंस है उसने पूरा इतने तरीके से पूरी चीज़ों को गड़बड़ाया है कि हम ठीक से किसी नदी को और किसी प्राकृतिक प्रक्रिया को उसके अपने स्वाभाविक रूप में जानने का कोई जोखिम नहीं उठा पाते हैं, उसकी प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाती। बचा खुचा अंग्रेज हमारे यहाँ बिगाड़े। इसलिए नदी एक इकोसिस्टम है और बहुत सारे इकोसिस्टम्स को बनाती है, उसके बहुत सारे सबसिस्टम्स हैं। उस नदी में पेस्ट्रोल गैद हंटर गैदरर है, अरुणाचल का केस ले लीजिए, हमारे वन राज्यों को ले लीजिए, तिब्बत के नोमड्स को ले लीजिए। उस कैचमेंट में 100% नोमड्स हैं, उस कैचमेंट्स में एग्रेरियन हैं, उस कैचमेंट में गंगा यमुना के मैदान के जैसे बहुत संपन्न एग्रीकल्चरिस्ट भी हैं, कोलक्स भी हैं, गन्ना उगाने वाले मोनोपोलिस्ट भी हैं। इन सब के साथ नदी पक्षपात नहीं करती, सिर्फ आपने सिस्टम को ऐसा मौका दिया है कि आप इस ग्रुप को नदी का ज़्यादा इस्तेमाल करने का मौका दो और इस ग्रुप को आप पीने के पानी का हक भी मत दो। तो इसलिए नदी को इस तरीके से देखा जाए। नंबर दो, नदी एक गीत भी है। नदी हमारी वाइल्डनेस, जो समग्र वाइल्डनेस है उसकी, उसका सबसे बड़ा कंस्टिट्यूएंस है, जिसको हम वाइल्डनेस कहते हैं, जिसको हम वन्यता कहते हैं, खास तरीके से हिमालय या नर्मदा या वेस्टर्न घास के संदर्भ में। उसका एक बहुत बड़ा घटक जो है नदी है, कभी वो आपको झरना बन के रोमांचित करती है और कभी वो बिल्कुल एक गॉर्ज में चली जाती है और आपसे कहती है कि थोड़ी देर चुप रहो और मैं तुम्हें नहीं दिखूँगा। तो नदी के जितने इतने मिजाज हैं इनको समझने की बात। आप थोड़ी देर के लिए ब्रह्मपुत्र को लीजिए, मैं थोड़ी देर के लिए अपनी बात यहाँ समाप्त करता हूँ। हिमालय, क्योंकि हिमालय के नदियों पर हम चाहते हैं कि आप ज़्यादा गंभीर तरीके से सोचें, क्योंकि इंडियन अगर दुनिया को भूल जाएँ, एशियन परस्पेक्टिव में आएँ या साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंटल परस्पेक्टिव में आएँ, तो हिमालय की नदियाँ ही हमारे यहाँ ऐसी नदियाँ हैं जो ट्रांसनेशनलिटी वाला मिजाज लिए हुए हैं। आप तिब्बत में पैदा हो रही हैं, फिर आप नेपाल में आ रहे हैं, भूटान में आ रहे हैं, भारत में आ रहे हैं, फिर आप बांग्लादेश में जा रहे हैं, पाकिस्तान में जा रहे हैं। चुपके से एक नदी काबुल की भी आ जाती है, वो कहती है कि मैं इंडस में मिलके अरब सागर चली जाऊंगी। कोई नदी उधर आपके ईस्टर्न तिब्बत से आ जाती है और वो कहती है कि मैं ब्रह्मपुत्र के माध्यम से बंगाल की खाड़ी चली जाऊंगी। तो जो ये ट्रांस रीजनलिटी और ट्रांसनेशनलिटी और जो डिफरेंट इकोसिस्टम से गुजर करके या क्लाइमेटिक जोन से गुजर करके नदी आती है, वो सबसे ज़्यादा हिमालयन नदियों के संदर्भ में है। और सबसे ज़्यादा जिसको कहेंगे कि अभी गुलामी की गिरफ्त में सबसे ज़्यादा जो नदियाँ हैं वो हिमालय की नदियाँ हैं, और अध्ययन पूरे हैं उपलब्ध, और सरकारें भी जिस तरीके से कहती हैं। अभी गंगा की बात आ रही है, हम बार बार कहते हैं कि गंगा हमारी माँ है, लेकिन हमारे से ज़्यादा नालायक संतानें तो दुनिया में किसी और जगह में पैदा नहीं हुई होंगी ना। माँ कहने से क्या होता है अगर हम उस माँ को इज्जत नहीं देते। और ये भी एक मुझे लगता है बहुत ही फिलहाल ये जो नदी का, हिमालयन नदियों का मिजाज है, बहुत सारे लोग अनेक बार गड़बड़ा देते हैं कि गंगा का इतना बड़ा जलागम है कि यहाँ की जो शिप्रा नदी है वो भी गंगा में आ रही, और जो एवरेस्ट के चारों ओर का पानी है वो भी सिमट सिमट करके सात कोशियों में आकर के गंगा में मिलता है, और जो शिमला की रिज है उधर का पानी अरब सागर जाता है, इधर का खाड़ी पानी बंगाल की खाड़ी आता है। तो हिमालय की नदियों के बारे में मेरा निवेदन है, जब हम बड़ी परिभाषा से सिमटते सिमटते इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आएँ तो हिमालय की नदियाँ कुछ मायनों में जरा सी भिन्न हैं। और हमारा जैसे बांग्लादेश से ट्रीटी है, हमारी नेपाल से ट्रीटी है नदियों के बारे में, पाकिस्तान से ट्रीटी है, लेकिन हमारे चाइना से कोई ट्रीटी नहीं है। हमारी उत्तरी भारत की चार भाग्य विधाता नदियाँ, यानी कि इंडस, यानी कि सतलज, यानी कि कर्णाली, यानी कि अरुण और कोसी, और फाइनली ब्रह्मपुत्र, ये सब के सब तिब्बत से पैदा होती है। और अगर वहाँ कुछ भी वो करना चाहे, हम नीचे से लाचार हैं।
हम कभी कभी अपनी कवि जो पढ़ करके डरानते तो ज़रूर हैं, लेकिन हमारा नदियों का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। पैराचू, जहाँ पर मैं समाप्त करना चाहता हूँ, एक पैराचू नदी का आप केस लीजिए। पैराचू हिमाचल में पैदा होती है, आप में से बहुतों को पता होगा। हिमाचल में उसका मन नहीं लगता है, वो तिब्बत में चली जाती है, क्योंकि वहाँ भूगोल इस तरीके का है, नदी तिब्बत में चली जाती है। फिर उसका कम्युनिस्ट चाइना के द्वारा कैप्चर किए गए हुए तिब्बत में मन नहीं लगता है, तो वो फिर हिंदुस्तान आ जाती है। फाइनली वो स्पीति नदी में मिलती है, और इस नदी में तिब्बती हिस्से में एक बहुत बड़ा एवलांच आया, नदी में एक डैम बन गया। डैम जब बर्स्ट हुआ और पूरी हमारी सतलज घाटी फ्लड में आ गई। तो जो एक देशों के बीच में जो सहमति, जो अंडरस्टैंडिंग है, अगर वो नहीं होगी तो हाँ, बस मैं यहाँ पर समाप्त कर रहा हूँ, क्योंकि हिमालय नदियों के संदर्भ में कहा तो परिभाषित करने से कदापि नहीं घबराएं, उस पर कमी होगी तो आपके बेटे, आपके बच्चे उसको ठीक करेंगे। आपने पूरा ठेका थोड़ी लिया हुआ है कि आप 100% अल्टीमेट सत्य कह जाएंगे। मेरे ख्याल में अब बहुत डिस्कशन हो गई है, ज़्यादा हो गई है, सिर्फ मैं 2 मिनट अपनी समिंग अप करूँगी जो इतनी डिस्कशन हुई और उसके ऊपर। पहली बात यह है कि मैं समझती हूँ कि नदियाँ डिफाइन होनी चाहिए, रिवर शुड बी डिफाइंड, और मुझे लगता है कि ये डेफिनेशन जो 4 प्रेजेंटेशंस हुई हैं उसमें से निकल के आती हैं। थिंग्स दैट हैव इमर्ज्ड वेरी क्लियरली दैट इट्स अ वाटर सिस्टम, फ्लोइंग सरफेस वाटर सिस्टम, समटाइम्स वेरी ह्यूज, समटाइम्स अ लिटिल लेस, embedded in its geological and ecological systems, and in interaction, because we are saying that it's a living system, everybody has said that it's a living system, in interaction with whatever you may say, we had a huge debate in our group with societal structures, and in that there is religion, in that there is spirituality, in that there is culture, and in that there are classes, in that there are castes. In that there is the motive of profit, in that there is a motive of being egalitarian. So it's interacting with social systems. Since our aim is to revive our rivers, so everybody has emphasized that we say that rivers are a living system. So that gets added with the living systems, which have their own biodiversity, which has also been emphasized, and which have their own flows, which human intervention is interrupting, and which, through to human interaction, is creating as a system, a living system, which is becoming a moribund system or a dead system. So the definitions that you were trying to give since morning, and someone has given it from there, seems to me to be very viable definitions, you know, and within that just add living systems. Yeah, I think you should say that because that's important. आप कहिएगा। No, what I want to say was really 3 things. One is a narrow definition of definition. Definition in the dictionary sense. What are the elements which go into the meaning of the term river? That is minimal. The second point, what we are trying to do is not an object academic exercise. We have some purposes in mind. What purposes do we have in mind? We want to be able to identify certain very necessary, inescapable elements that should be in the river for us to call it a river. And so that we can say, if somebody wants to interfere with something, we can say, no, that is part of the definition of the river, don't touch it. We want to be able to say that. That is the second purpose. And the third purpose is to widen the understanding of rivers, that river is not just a water channel, it is also the banks, the vegetation, the riverbed, and the catchment area, and so on. We want to widen the scope. So the 3 objectives we have
And this is not a purposeless exercise. It has definite objectives and purposes. So this is what if you keep all this in mind, we can put together a body of words which serves all these three purposes. Yeah, I think one of the most difficult thing to do is to sum up and conclude. I think, you know, thankfully, she has done a summing up quite soon. What I would like to say is, with all humility of daring to define a river for a cause, for a certain cause, is an attempt, and I think that itself is laudable. And everyone sitting here, almost at the end, fag end of the day, are still raring to go and talk something about it. And that shows, I think, you know, Mishraji has a very willing participants in this workshop for the next 3 days, lively 3 days. And starting from the day, this morning, what you started with, and also the end of the day where you also said definitions, which is very simple, a dictionary use. The second, an academic exercise. And the third one, a wild undercurrent part of, you know. I think these three elements, if we have built in, I think that encompasses everything that has been said in the morning. With that, I think I would close this session, and thank you very much.